शांत रहो बच्चों, शांत रहो। आवाज नहीं बच्चों, आवाज नहीं। शांत रहो, आवाज नहीं आनी चाहिए अब। हड्डन खड़े हो जा। तुझसे मैं एक सवाल पूछता हूँ। मान ले एक केला है। क्यों मान लूं? बेटा ये गणित की क्लास है, गणित में कुछ चीजें माननी पड़ती हैं। ठीक है, मान लिया कि आपके पास एक केला है। हाँ, वो केला किसी ने खा लिया। अब बता मेरे पास कितने केले बचे? 5 केले। 5 कैसे बचे? सर जब मैं आपकी बात मान सकता हूँ तो आप भी मेरी बात मान लो। अध्यापक जी अंदर आ जाएं। आ तो गए हो, और कितना अंदर आओगे? अरे नहीं नहीं, पूछना तो बनता है। और ये कुत्ता लेके कहाँ घूम रहे हो? हाँ, कुत्ता लेके कहाँ घूम रहे हो यहाँ? ये कुत्ता घुमाने की जगह है? कुत्ता नहीं है ये, कुत्ता नहीं है ये। तो क्या है? कुतिया है, कुतिया। कुतिया है तो आरती उतारूं, पूजा करूं? हाँ, इसको मैंने अपने बच्चे की तरह पाला है। नाम रखा है इसका गुलाबो। गुरुजी नाम कैसा है? ये बताओ इधर आए क्यों? गुरुजी कुत्ता का एडमिशन कराने आया था। ये कुत्तों का स्कूल है? ये कुत्तों का स्कूल है? यहाँ सब कुत्ते बैठे हैं? जी नहीं, कुत्ता मेरे लड़के का नाम है। वाह वाह वाह, क्या बाप हो, लड़के का नाम कुत्ता रख दिया। वाह वाह वाह, क्या बाप हो, वाह वाह वाह। तालियां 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 तालियां। बेटा कुत्ता, सबसे पहले तुझसे कुछ सवाल पूछेंगे। पूछो सर पूछो। सवालों का सही सही जवाब देना, वरना तेरा एडमिशन नहीं होगा। हाँ हाँ पूछो सर। बेटा 4 ऐसे जानवरों के नाम बताओ जो दूध देते हैं, मिल्क देते हैं, मिल्क। सर गाय। वाह बढ़िया, वाह। और बताओ। क्या बताऊं सर, सब बढ़िया। आप बताओ, आपके क्या हाल चाल है? और बता का मतलब 3 के नाम और बता। सर गाय की मम्मी, गाय की दादी और गाय की चाची। क्या आइटम है, क्या आइटम है, वाह वाह, कुत्ता कहेगा। अरे यार इसको तो गाली भी नहीं दे सकता, नाम ही कुत्ता है। अच्छा ये बताओ, सबसे ज्यादा नशा किस में होता है? सर किताबों में। वो कैसे? सर जब भी मैं किताब खोलता हूँ नींद आने लगती है, सर में दर्द होने लगता है। तुम्हारा एडमिशन नहीं होगा, तुम्हारा एडमिशन नहीं होगा। निकलो निकलो, चलो निकलो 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 निकलो, चलो। घोर बेइज्जती, घोर बेइज्जती। वाह! निकलते हैं, चल। सर निकलने से पहले आपसे मैं कुछ सवाल पूछ सकता हूँ? हाँ पूछ। बंदर के सामने केले रखे हैं फिर भी वो खा नहीं सकता, बताओ क्यों? अरे उसका खाने का मन नहीं होगा। नहीं नहीं, वो खाना चाहता है। तू ही बता दे। क्योंकि केले टीवी टेलीविजन के अंदर रखे हैं, इसलिए नहीं खा सकता, समझे? सर एक सवाल और। तुझे तमीज नहीं है, टीचर से आलतू फालतू सवाल पूछेगा। तमीज गया कमीज लेने, आप मेरे सवालों का उत्तर दो। पूछो। कौन से पंछी के सर पर पैर नहीं होते? किसी भी पंछी के सर पर पैर नहीं होते। होते हैं। किसके होते हैं? सर सारे पंछी के सर पर पैर होते हैं। सर मतलब सिर, पर मतलब पंख, पैर मतलब पैर। तुम्हारा एडमिशन हो गया है, बालक बैठ जाओ। सर एक सवाल,
अरे नहीं नहीं नहीं, बस बस, हो गया। लास्ट, बस बिल्कुल लास्ट। पूछ। सर ऐसी चीज का नाम बताओ जिसको पीटने में बड़ा मजा आता है। ऐसी कोई चीज नहीं है जिसको पीटने में मजा आता है। जी ढोलक, ढोलक को पीटने में बड़ा मजा आता है। सर एक सवाल। निकलो, चलो निकलो निकलो। घोर बेइज्जती, घोर बेइज्जती। तू कुत्ता नहीं, कुत्ते का पिल्ला है, कुत्ते का पिल्ला। मुझे कुत्ते का पिल्ला बोल दिया, लेकिन गुलाबों को गलती से भी कुत्ते की पिल्ली मत बोल देना। चल बोलता हूं, चल बोलता हूं। ये कुतिया नहीं, कुत्ते की, कुत्ते की, कुत्ते की पिल्ली, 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 पिल्ली।